एक बार की बात है। एक छोटा सा बेबी एलिफेंट गोलू था, जो बहुत शर्माइला था, लेकिन अंदर ही अंदर बहुत हिम्मत वाला बनना चाहता था। एक दिन जंगल की नदी का किनारा टूटने लगा और एक छोटा हिरन उसमें फंस गया। सब जानवर घबरा गए, पर गोलू ने हिम्मत दिखाई। आगे बढ़कर अपनी लंबी सूंड से हिरन को पकड़ा और उसे बचाकर सुरक्षित जगह पर रख दिया। सबने उसकी तारीफ की और गोलू को समझ आ गया कि असली हिम्मत साइज में नहीं, दिल में होती है।